एक चीज देखी आप लोगों ने कि जो गुब्बारा था जब उसके अंदर हवा भरी तो एकदम काली काली हवा भरी, क्योंकि ये जो इंजन है ना शुरू में काफी ज्यादा स्मोक देता है, लगभग शुरू के 10 से 12 सेकंड में बहुत ज्यादा धुआं देता है और बहुत ज्यादा टाइट पावरफुल स्ट्रोक देता है। वो जो है इसके अंदर भरा था। और इस बार देखो बलून के चित्रे उड़ेगा। तो अब है बारिश में मॉन्स्टर बड़ा बलून लगाने की, और देखते हैं कि उसमें क्या होता है। तो भाई ये लगा दिया बलून, ये तो आराम से लग गया और इसके ऊपर भी अब जो है टेप लगा देते हैं।